एक उम्र के बाद जिंदगी हद से ज्यादा बदल जाती है। करियर की टेंशन होने लगती है, जिम्मेदारी कंधों पे अपने आप उतर आती है। दोस्ती यारी किसी खास मौके पर ही याद आती है। राशन और ईएमआई की टेंशन होने लगती है। अपनों की फिक्र थोड़ा ज्यादा सताने लगती है। आप वही होते हो, लेकिन आपकी दुनिया अचानक बदल जाती है।